पुलवामा शहीद को श्रद्धांजलि देते केवीएम स्कूल के बच्चे। जवान शहीद अमर रहे, वीर जवान शहीद अमर रहे। तो आज पुलवामा में शहीद हमारे वीर जवानों ने अपना शहादत दिया, अपने देश के लिए अपना बलिदान दिया, अपने परिवार को खोया, अपने बच्चों को खोया। इस देश के लिए हम नमन करते हैं, नमस्कार करते हैं। आज हमने और उनके सम्मान में इस तिरंगा यात्रा जो निकाला है, ये काफी खूबसूरत हम सबके बीच में देखने को मिला। इस सम्मान को हम और इसे सभी बच्चों को हम हार्दिक अभिनंदन करते हैं। आपसे देश के लिए जो यही सेना है, कभी पाकिस्तान से तो कभी चीन से अपनी योगदान देकर अपने देश को सुरक्षा में अपने जान को बाजी लगाकर इस देश को सम्मान में अपना खड़े रखते हैं। एकजुटता देकर कड़ी से कड़ी मेहनत करके इस देश को अपने देश के लिए अपनी जान को निखार कर देते हैं। ऐसे वीर को हम नमन करते हैं, नमस्कार करते हैं, हम बहुत बहुत उनका नमस्कार करते हैं।